बदलते मौसम में धूल और परागकण के साथ ये घरों के अंदर भी पहुंचते हैं, जिसका सबसे ज़्यादा असर छोटे बच्चों पर पड़ता है। बच्चे जल्द ही बीमारियों की चपेट में आ जाते हैं क्योंकि उनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है। प्रतिरोधक क्षमता कम होने की वजह से बच्चों में एलर्जी के कारण खांसी शुरू हो जाती है। माता पिता इसे मौसम का बदलाव मानकर रात के ठंडे वातावरण को वजह मानते हैं, लेकिन वास्तव में इसकी वजह एलर्जी होती है। ऐसे में इससे बचने के लिए कुछ उपाय जान लेना जरूरी है। हाइजीन का ध्यान। इस मौसम में बैक्टीरिया काफ़ी सक्रिय हो जाते हैं, जिसकी वजह से बच्चे जल्दी बीमारी की चपेट में आ जाते हैं। इसलिए उनकी सेहत का खास ख्याल रखें। धूल भरा वातावरण, भीड़ वाले इलाके, औद्योगिकी क्षेत्र, धुएं की तरह अन्य प्रदूषण भी खांसी की बड़ी वजह है। इसलिए बगैर ज़रूरत बच्चों को बाहर ना जाने दें। खांसते और छींकते वक्त उनके मुंह पर कपड़ा रखें। खान पान पर नज़र। बच्चों को पौष्टिक आहार, मौसमी फलों और सब्जियों का सेवन कराएं। पर्याप्त मात्रा में पानी पिलाएं। विटामिन सी वाले फल जैसे संतरा, नींबू ज़्यादा दें और सब्जियों का सूप पिलाएं। ये सभी शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं। कुछ घरेलू उपाय। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं। बच्चे को सोने से पहले एक गिलास दूध में चुटकी भर हल्दी मिलाकर पिला सकती हैं। शहद के एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण इन्फेक्शन को दूर कर गले को आराम दिलाते हैं। 1 चम्मच शहद में चुटकी भर हल्दी मिलाकर खिला सकती हैं। ध्यान रखें, 1 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चे को ही हल्दी के साथ शहद मिलाकर दें। गले में हुई खराश भी खांसी की एक बड़ी वजह है। इसको दूर करने के लिए बच्चों को मिश्री दे सकती हैं। मिश्री गले में नमी बनाए रखती है। कुछ टॉफ़ियाँ भी बाज़ार में मिश्री की तरह मिलती हैं, जो गले की खराश में आराम देती हैं। तुलसी इम्यूनिटी को बढ़ाती है और सभी तरह के संक्रमणों से बचाती है। 1 चम्मच तुलसी का रस, 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर सेवन करने से कफ और खांसी से राहत मिलती है। गुड़ और अजवाइन का पानी एक बहुत ही आसान नुस्खा है। 1 कप पानी में 1 छोटा चम्मच गुड़ और 1 चुटकी अजवाइन लेकर उबाल लें। इसे छान लें। बच्चे को इस मिश्रण की 1 चम्मच मात्र पिलाएं।